तो मैं डॉक्टर पवन अग्रवाल आप लोगों के समक्ष आया हूँ एक नया टॉपिक लेकर। आजकल पानी का मौसम हो रहा है, बारिश का मौसम। देखने में आ रहा है कि लोगों के गले में खराश हो रही है, खांसी हो रही है, गले में इन्फेक्शन हो रहा है। मेरे पास कई लोगों के मैसेजेस, कॉल्स आ रहे हैं। मेरे क्लिनिक पर भी काफी इस चीज के मरीज आ रहे हैं। तो मैं देख रहा हूँ कि ये इन्फेक्शन लगातार काफी फैलता जा रहा है। मुझे कई लोगों का सुझाव आया कि डॉक्टर साहब कुछ ऐसा उपाय बताएं कि हम घर पर ही उसका इलाज कर सकें और इस बीमारी से निजात पा सकें। यदि आपके भी गले में खराश हो रही है, गले में इन्फेक्शन हो रहा है या खांसी हो रही है और दवा से भी नहीं जा रही, तो एक छोटा सा उपाय बताऊंगा जिससे तुरंत वह खांसी चली जाए। हमको करना क्या है, किसी भी पंसारी की दुकान पर जाना है और एक जायफल लेकर आना है। 2 पीस काफी है जायफल के आपकी बीमारी को खत्म करने के लिए। और एक छोटी सी शहद की ले लें, डाबर की ले सकते हैं या कोई भी ब्रांड की। अगर गांव का शुद्ध शहद मिल जाए तो बहुत ही अति उत्तम है, वरना डाबर की ले सकते हैं। दोनों को घर पर ले आए, किसी भी कसनी के माध्यम से हम जायफल को कस लेंगे। एक जायफल 4 बार के काम में आता है, यानी कि हमें जायफल का चौथा ही भाग ही लेना है। उसको हम कस लें, उतनी ही मात्रा में हम उसमें शहद मिला लें, अच्छे से उसको शहद मिला लें और हम धीरे धीरे उसको चाटें। ये हमें सुबह दोपहर शाम 3 टाइम करना है। खाली पेट भरे पेट कैसे भी ले सकते हैं, परंतु शर्त यह है कि उसके बाद हमें कुछ भी खाना पीना नहीं है आधा घंटे तक। 3 बार करने के बाद ही आप बोलेंगे कि डॉक्टर साहब ऐसा चमत्कार हो गया, ऐसा जादू हो गया, खांसी और खराश तो मानो गायब सी हो गई। लेकिन हमें ये नुस्खा 2 दिन तक आजमाना है, 2 दिन तक करना है और आपकी खांसी बिल्कुल ही चली जाएगी और गला एकदम स्वस्थ हो जाएगा। सर्दी जुकाम सारी बेकार आपके शरीर से स्वतः ही नष्ट हो जाएगी। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करें, ताकि उन लोगों को भी लाभ पहुंच सके। आपका एक शेयर कई लोगों को बीमारी से बचा सकता है, इसलिए शेयर करना कभी ना भूलें। और यदि आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो उसको सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। धन्यवाद।